अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शौकत अली और आप देख रहे हैं सनी वीडियो फतेह जंग यूट्यूब चैनल। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन को क्लिक करें ताकि मेरे नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। आगे जाओ ना मुझे, इधर जाओ, शाबाश। माशाल्लाह, खूबसूरत जी, दोंदा जी, धनी नसर जी, दोंदा माशाल्लाह खूबसूरत। इनका कोई नाम रखे? चल जा मुगने से भी अबे जाकर लो बस नाम तो जो नाम है। अच्छा जी, इसका नाम नहीं है जी। खूबसूरत जी, वापस मोड़ के ले जा। हाँ माशाल्लाह खूबसूरत जी, दोनों दोंदे हैं जी। बस आ जाओ। स्नो वाइट कैटल फार्म, माशाल्लाह जी, खूबसूरत जी, खूबसूरत जी, माशाल्लाह। दोनों दोंदे हैं जी, दोनों दोंदे हैं जी, माशाल्लाह खूबसूरत जी, परली साइड खूबसूरत। माशाल्लाह खूबसूरत जी, स्नो वाइट कैटल फार्म रावलपिंडी जी, माशाल्लाह खूबसूरत बेड़ है, दोंदे हैं दोनों। खूबसूरत जी, माशाल्लाह जी, स्नो कैटल फार्म, खूबसूरत कलेक्शन 2021 जी, माशाल्लाह। वो मैंने लिया है, कपड़ा में लिया है वो खाली खैर चप्पल बराबर ला सही तो पीछे हो जाओ। अच्छा माशाल्लाह ये तो कपड़ा ना इससे डबल डबल दोनों साइडों की जगह है ना। ये मार्केट में जो है वो ये साइड वाले नहीं है रस इस साइड में पूरा वो लाइन तक बना दे इसमें। हाँ उसके बाद ना कौन सा लेंस उस साइड में बना हुआ है ना, ये फिक्स लेंस है जी, 25,400। बकरे खुले हैं ना, बकरों की लो बस नुकरा जी, चोगा माशाल्लाह खूबसूरत जी, माशाल्लाह। भर दो उसमें छोड़ो ये भी चोगा है।
माशाल्लाह खूबसूरत राजा पकड़े नीचे ले जा ले जाओ शाबाशी धोंदा है माशाल्लाह खूबसूरत जी बस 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 ले जा ले जा ये धुंध है कच्चा धोंदा है माशाल्लाह खूबसूरत गुड शुक्र जी माशाल्लाह जी जनाब हाँ हाँ बहुत ज़रा अभी मैं वो शूटिंग कर रहा हूँ जानवरों की शूटिंग करवा रहा हूँ ना मेरा माशाल्लाह वाह वाह बंदा करा चल मोड़स उधर वाले खत्म हो गए ये धोंदा है हाँ ये धंधा है इसका जोड़ा इसके साथ खोल देते माशाल्लाह खीरे हैं दोनों धोंदे दोंदे दोनों धोंदे हैं जी कच्चे दोंदे कच्चे धोंदे अब हुआ काम अब डाला काम आ गया ले गुड सही तो रहा है तेरी है बाय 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 चलो अकेले लेके जाओ
जी ठीक ठीक है, ओके ठीक है। अच्छा ऊपर ले जाओ, ऊपर ले जाओ। गुड। माशा दोंदा दोंदा जी, स्नो वाइट कैटल फार्म रावलपिंडी जी माशाल्लाह। दोंदा जी कलेक्शन 2021 जी माशाल्लाह, लेटेस्ट खूबसूरत प्रिंट जी माशाल्लाह। वाइट नुकरा जी, माशाल्लाह जी खूबसूरत जी। कच्चा दोंदा जी, खूबसूरत जी। नहीं है सुविधा है साफ माशाल्लाह। भाई जी ये शाम को खिलाते हैं तरबूज? शाम को तरबूज खिलाते हैं। पहले मतलब इनके धल खल और मतलब सब चारा भी होता है सब चारा एंड में देते हैं। एंड में? और अभी मतलब सब चारा खबर करेगा ना, हाँ सब चारा अभी तरबूज के ऊपर सब चारा तरबूज इस वजह से देते हैं कि पानी की कमी पानी दूर की हो वजह से और बड़े शौक से माशाल्लाह। सही है, मतलब सेहत अच्छी होनी, गर्मी दूर होनी। सही है एक नल्ला सरसों के तेल का दूध माशाल्लाह और शीरा गुड़ माशाल्लाह। सौंफ ये सारे मिक्स करके सही एक नल्ला दो नल्ले ये देते हैं। सुबह 2 किलो दूध सब पीते हैं। तो ये डेली इनको मतलब 2 दफ़ा नहलाते भी हैं? इसको डेली सुबह उठते हुए पहले नहलाते हैं, फिर इनको खाना देते हैं माशाल्लाह और शाम के टाइम जो है नहलाते हैं और फिर सही खाना देते हैं। माशाल्लाह। 3 बजे नहाना शुरू अच्छा शाम को 3 बजे नहलाना शुरू होते हैं, सुबह 5 बजे नहलाना शुरू करते हैं। माशाल्लाह 2 दफ़ा। सुबह जब उठते हैं ना सही 5 बजे नहलाना शुरू करते हैं। माशाल्लाह। अच्छा ये फार्म है, ये इसकी माशाल्लाह लोकेशन ज़रा हाँ। बता देना। जी लोकेशन बताएं इसकी। लोकेशन इसकी G15 से G15 से आगे आके और F15 में नहीं उसके बैक पे ये आए। ये क्या नाम है, जीटी रोड से, जीटी रोड से तरनोल से पीछे। क्या नाम है उसके सोसाइटी का? सोसाइटी का नाम जो है ये जरकून हाइट्स के साथ में अच्छा साथ ही अंदर रास्ता। अच्छा ये लोकेशन इसकी है जीटी रोड से ख़ैबान कश्मीर, ख़ैबान कश्मीर से अंदर आके माशाल्लाह। और G15 के एंड में F15 पहले शुरू होता है। तो ये पहले शुरू में सही। तो ये माशाल्लाह धंधा मेरा तो ये अभी सेल आप कर रहे हैं, कोई बंदा आपसे रब्ता करे तो? जी शुरू हाँ, है या बिल्कुल अभी करेंगे, ईद का इंतज़ार करेंगे? पहले इंशाल्लाह करेंगे जो बस मतलब को आ जाए इधर आपके फार्म में विज़िट करे तो? बस क्यों
एक गर्दन बहुत टेढ़ी है, एक थोड़ा नीचे करो। नहीं नो खड़ा सही है। माशा माशाल्लाह। खूबसूरत धोंदा है माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत आगे नहीं रे। खूबसूरत जी माशाल्लाह। ये भी धोंदा है जी खूबसूरत। पूरा पता है खड़ा नहीं। माशाल्लाह खूबसूरत। वो बड़े वाला वो वाला कट लगा हुआ है ना। ये तो बहुत बड़ा ये पुराने लता पसंद माशाल्लाह खूबसूरत चुप छोटू। सीधा रोज अगर हाँ जी ये अब बताइए बस सारे लाए सारे चिकन और मुझे अच्छा इसमें क्या क्या है? गुड़ तेल तेल और आटा आटा माशाल्लाह। ये पेड़े बना रहे हैं जी छोटू। आटा गुड़ और सरसों का तेल जी माशाल्लाह माशाल्लाह। ये एक पेड़ा खाता है जी डेली रोज़ शाम को माशाल्लाह। माशाल्लाह फी जनवार एक पेड़ा जी माशाल्लाह माशाल्लाह। आटा शक्कर और सरसों का तेल माशाल्लाह। आटा शक्कर और सरसों का तेल जी पेड़ा बना के डेली खिलाते हैं जी इनको माशाल्लाह। फी जनवार जी एक पेड़ा
अच्छा जी, मैं शौकत अली, सनी वीडियो। जी जी, फतेह जंग। ऊपर उधर बात सुनो, ऊपर करके रखो। नहीं, आप 5-10 मिनट करें, मैं अभी काम कर रहा हूँ थोड़ा सा। हाँ 10 मिनट तक करें फिर। दो पाँव ऊपर, दो पाँव ऊपर, दोनों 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 पाँव यही रोक, पिछले पाँव नहीं ऊपर ला। डरता है पीछे, इधर ले आ इधर। माशाल्लाह, खीरा है जी, खीरा, माशाल्लाह, कच्चा खीरा, कच्चा खीरा है, खूबसूरत जी। अगले साल के लिए 2022 कलेक्शन, 2022। माशाल्लाह, खूबसूरत है।